नमस्कारम। सर्दी आने से बिल्कुल पहले का समय, गले में खराश हो जाती है, कफ जमा होने लग जाता है, खांसी आने लगी है, बार बार ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ अटका हुआ है। आज के इस वीडियो में मैं केवल एक उपाय बता रहा हूँ, एक अभ्यास ऐसा जिसको करने से इस समस्या से आप निजात पा सकते हैं। सिंहासन। सिंह की तरह गरजना है, गले से आवाज निकालनी है। आप देखेंगे करने के बाद तुरंत आपको आराम मिलने लगेगा। सुबह सुबह गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद लीजिए और आधा नींबू काट उसको निचोड़ के डाल दीजिए, उसका रस। इसको पीना शुरू करें। बहुत लाभकारी होता है सर्दी जुकाम खांसी आदि के लिए। और उसके बाद जब हम योगाभ्यास करते हैं तो उस समय इस अभ्यास को रोजाना कर लें। कम से कम 3 से 11 बार तक इसका अभ्यास करें अपनी आवश्यकता के अनुसार। मैं वर्णन करने जा रहा हूं सिंहासन का। इसका अभ्यास अभी मैं करके दिखाऊंगा, मैं 2-3 बार करके दिखाऊंगा। इस अभ्यास को आपने अपने शरीर की आवश्यकता के अनुसार करना है। इसका लाभ क्या क्या है उसके बारे में सुन लीजिए। पहला तो मैंने बताया गले की खराश को दूर करेगा। गले में खिचखिच हो रही है, बलगम जमा हो रहा है, इस समस्या से निजात दिलाएगा। इसके अतिरिक्त थायराइड की समस्या के लिए भी बहुत लाभकारी अभ्यास है ये। कभी लोग क्या करते हैं, अटक अटक के बोलते हैं, तो उन लोगों को भी इसका अभ्यास कराना चाहिए सिंहासन का। देखेंगे काफी इंप्रूवमेंट होने लगेगा। तो चलिए बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं सिंहासन का अभ्यास। जैसे वज्रासन में बैठे और घुटनों को ऐसे फैला लिया है। अब बहुत लोग वज्रासन में नहीं बैठ पाते हैं, दिक्कत है, तो वैसे भी कर सकते हैं, सामान्य रूप से बैठ के भी कर सकते हैं, लेकिन ऐसे अच्छे से हो पाता है, ठीक से हो पाता है। और इस तरीके से हाथों को करें। पूरा श्वास भरने के बाद खाली करते हुए जीभ को पूरा बाहर निकालना है और दहाड़ते हुए यहां से आवाज निकालनी है, गले से जोर पूरा यहां पड़ेगा। आगे आपको, चलिए शुरू करते हैं। यदि आप एकांत कमरा है तो वहां कर सकते हैं, अन्यथा अपनी छत में बैठ के कर सकते हैं, कहीं पर भी बैठ के कर सकते हैं। अभी तो इस अभ्यास को 3 बार तो करें ही हम, तो अपने शरीर की आवश्यकता के अनुसार लगभग 11 बार तक करें, तो आप तुरंत देखेंगे इस समस्या से आपको जल्द ही निजात मिलेगी। कैसा लगा आपको वीडियो? कुछ लाभकारी लगा हो तो अपने मित्रों में शेयर कीजिएगा, लाइक कर लीजिए और कमेंट करके बताइए मुझे। और अभी चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल में क्लिक कर लीजिएगा, ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, सुखी रहें, सबका मंगल हो। ओम शांति।